कविता है नए जूते। पैर केवल पैर नहीं, वे प्राकृतिक जूतों के आदिम नमूने भी हैं। पैर केवल पैर नहीं, वे प्राकृतिक जूतों के आदिम नमूने भी हैं। दिमाग से सोचो तो पैर से अच्छा कोई जूता नहीं। दिमाग से सोचो तो पैर से अच्छा कोई जूता नहीं। सोए हुए में भी प्राकृतिक जूतों से ही नापते हैं हम अपने सपनों को। सोए हुए में भी प्राकृतिक जूतों से ही नापते हैं हम अपने सपनों को। चलना हो या संभलना, पैरों से अच्छा कुछ नहीं। चलना हो या संभलना, पैरों से अच्छा कुछ नहीं। न्यू मार्केट में पैरों से भी अच्छे और महंगे नए जूते आ गए हैं। न्यू मार्केट में पैरों से भी अच्छे और महंगे नए जूते आ गए हैं। कल उन्होंने नंगे पुराने पैरों को खराब किस्म का जूता समझकर कुचल ही दिया था। न्यू मार्केट में पैरों से भी अच्छे और महंगे नए जूते आ गए हैं। कल उन्होंने नंगे पुराने पैरों को खराब किस्म का जूता समझकर कुचल ही दिया था। वह तो अच्छा हुआ कि आदिम पैर खुद ही शर्मिंदा होकर पीछे हट गए। पुराने पैर ग्राहक तो नहीं बन सके, पुराने पैर आज भी ग्राहक तो नहीं बन सके, पर गवाह बन गए उसके, पर गवाह बन गए उनके, जो अच्छे किस्म के पैर की तरह झाड़ पोंछ कर पारदर्शी कागज के साथ डिब्बे में रख दिए गए। बस एक बात अच्छी हुई है, पुराने पैरों ने कहा, अब जूतों के लिए जानवरों को पुरानी तादाद में मरना नहीं पड़ता। मारना नहीं पड़ता। जितने सुंदर फाइबर के ये जूते बने हैं, उतने सुंदर और मजबूत फाइबर के ना हमारे दिल हैं ना दिमाग। आदमी तो अब भी चमड़ी का तलबगार है। जूतों ने कई चमड़ियां और जन्म बदलकर अपने को सुधार लिया है। पैरों का सौभाग्य, की त्वचा से भी सुंदर और कीमती हो गए हैं जूते। पुराने पैरों से भरे हुए संसार में, लेटेस्ट और मजबूत जूते, एक से एक नया कदम उठा रहे हैं, उनका मानव प्रेम तो देखिए, कि वे पैरों के बिना चल ही नहीं पाते। इसीलिए प्रतिस्पर्धा में जूता बनने के अलावा पैरों ने चुपके से पहिया बनना भी पसंद कर लिया है। और यही वजह है, कि जूतों में और पहियों में अब एक जैसी होड़ है। इतनी मानवीयता क्या कम है, कि नई सभ्यता में दोनों ही अपने पैर जमाना चाहते हैं। बस आखिरी कविता ये है, मोड़। ऐसे मैदान जिनमें रास्ते नहीं होते, कविता है मोड़। भाग्यहीन व्यक्ति की तरह लगते हैं। ऐसे रास्ते जिन्हें कर्महीन जीवन की तरह लगते हैं। जो रास्ते
सड़क बन जाते हैं, पुरखों की तरह याद आते हैं। क्या बात है? जो रास्ते सड़क बन जाते हैं, पुरखों की तरह याद आते हैं, देखता हूं कि कितना सुंदर था उन कुछ कठिन रास्तों का भविष्य, देखता हूं कि कितना सुंदर था उन कुछ कठिन रास्तों का भविष्य, कितना सुंदर है यह, कितनी सुंदर है यह सड़क, और इससे भी ज्यादा सुंदर हैं इसके मोड़, कितनी सुंदर है यह सड़क और इससे भी ज्यादा हैं, और इससे भी ज्यादा सुंदर हैं इसके मोड़, मोड़ पर ओझल होते हुए कुछ लोग कहाँ जाते हुए, कौन रहे होंगे वे, शायद उन्होंने ही बनाई हुई है सड़क, कितनी सुंदर है यह सड़क और इससे भी ज्यादा सुंदर हैं इसके मोड़, मोड़ पर ओझल होते हुए कुछ लोग कहाँ जाते हुए, कौन रहे होंगे वे, शायद उन्होंने ही बनाई हुई है सड़क, एक और मोड़ पर ओझल हुई थी जो महिला, उनमें से एक एक और मोड़ पर ओझल हुई थी जो महिला, लड़का जो आते आते मुड़ गया था, बच्ची जो चौंक कर डगमगाती भागी थी, वे सब मिलेंगे मुझे, वे सब मिलेंगे मुझे किसी न किसी मोड़ पर, जो बन गया होगा उनकी जिंदगी में और जिस पर मुड़ना होगा मेरी जिंदगी को। आखिरी पंक्तियां हैं, मुझे सुंदर लगते हैं मोड़, मुझे सुंदर लगते हैं मोड़, चाहे सड़क पर हो, चाहे वृक्ष में, चाहे जिंदगी में, मुझे सुंदर लगते हैं मोड़, चाहे सड़क पर हो, चाहे वृक्ष में, चाहे जिंदगी में, इन्हीं में से होते हैं कुछ अच्छे कुछ खराब कुछ विचित्र मोड़, इन्हीं में से होते हैं कुछ अच्छे कुछ खराब कुछ विचित्र मोड़, जिनके बिना कुछ दूर तक ही भली लगती है सपाट सड़क, फिर आना ही चाहिए कोई नया मोड़, फिर आना ही चाहिए कोई नया मोड़, बस आता ही होगा कोई नया मोड़।